एक मैगी दे दो। हाँ ये ले बेटा। अंकल 12 रुपए हुए, 8 रुपए वापस दे दो। ये ले बेटा। अंकल ये तो टॉफी है, मुझे पैसे चाहिए। बेटा ये भी चलता है, ले जा। पर अंकल मुझे पैसे चाहिए थे, मुझे ये नहीं चाहिए। ए जाना, यही ले जा, खा लेना। टोनी ले जाती है घर आकर। अरे वाह टॉफी। रुक जा टुनटुनी, ये टॉफी मत खा। लेकिन क्यों? ये टॉफी किसी को सबक सिखाने के काम आएगी। ठीक है। अगले दिन अंकल मैगी दे दो। हाँ ये ले। टोनी पैसों के बदले टॉफी देती है। ये क्या है? अरे अंकल यही ले लो, यही चलता है। हाँ?